much growing we've done. Back and forth push and shove. Make your peace and love into peace and gloves. Now you gotta do it right now. हेलो फ्रेंड, आज हम आप लोगों को मिग वेल्डिंग मशीन के बारे में बताता हूँ। ये सिलेंडर, ये घड़ी है, ये रोला कॉपर वायर होता, और मिग वेल्डिंग की मशीन, ये वायर डालते समय इस बटन का काम होता है। ये गैस के लिए होता है, नीचे लिखा है गैस। और मशीन का सेटअप इस समय 2 पे है। ये पावर ऑन करना होता है, बस ऑन होगी मशीन। और इसका वायर इस समय 2 पे है। ये बटन जो है वायर बढ़ाने घटाने के लिए होता है। ये 2 पे है। टाटा मशीन की वेल्डिंग। हाँ,